देखो हम लोग मछली पकड़ने आए हैं पूरा ग्रुप लेके। इलियास भाई, अब्बा, फिरोज भाई, फैयाज भाई, ये क्या नाम है इसका नाम, शहनवाज। ये देखो फेंक रहा चक्कर, फेंको तेजी से। हाँ बहुत अच्छा। नहीं टूटेगा ना, देखना इस बार आएगा मछली। आगे तो वो तो वहीं पता लग जाएगी। तो इतना समेट क्यों रहे हो? जाने दो नदी में तैर जाने दो। अच्छा ये वाली बात है।